पुट्टू उसकी माता और पिता के साथ जानवरों को देखने के लिए चिड़ियाघर गए। वह देखो हाथी। हाथी पृथ्वी पर सबसे बड़े जानवर हैं। वे खाने के लिए और पानी पीने के लिए अपनी सूंड का उपयोग करते हैं। ये कौन सी जानवर है? वह जेब्रा है। इसकी धारियां इसे अन्य जानवरों से बचाने में मदद करती हैं। देखो जिराफ की गर्दन कितनी लंबी है। जिराफ ऊंचे पेड़ों की पत्तियां खाने के लिए अपनी लंबी गर्दन का उपयोग करते हैं। एक छोटी सी दौड़ती हुई लोमड़ी की ओर इशारा करते हुए, दौड़ने वाला जानवर कौन सी है? यह एक लोमड़ी है। वे बहुत बुद्धिमान जानवर हैं। शेर। शेर इसकी गर्दन के पास इतने बाल क्यों होते हैं? इसकी गर्दन पर बाल इसकी रक्षा के लिए है। शेर शक्तिशाली होते हैं। बगल वाली बाघ का क्या? बाघ भी शक्तिशाली होते हैं, लेकिन अकेले रहते हैं। वाह, उस बड़े जानवर को देखो। वह बाइसन है। उसका बड़ा कुबर देख रहे हो। वे बहुत शक्तिशाली हैं और तेज दौड़ते हैं। वह देखो, वे हिरण हैं। नर के सींग होते हैं। वे खुद को बचाने के लिए तेजी से दौड़ते हैं। ओह, कितना बड़ा भालू है। भालू मजबूत होते हैं और वे दो पैरों पर भी खड़े होते हैं। पानी में हिप्पोपोटेमस देखो। वे ठंडा रहने के लिए पानी में रहते हैं, लेकिन जमीन पर बहुत तेज दौड़ते हैं। सींग वाला जानवर कौन सा है? वह गैंडा है। उनके पास कवच जैसी मोटी त्वचा होती है और वे अपनी सुरक्षा के लिए अपने सींगों का उपयोग करते हैं। मगरमच्छ हिल क्यों नहीं रहा है? वे चिपराइशा कर रहे हैं। उनके मजबूत जबड़े उन्हें अपना बचाव करने में मदद करते हैं। अपने पसंदीदा तेंदुए को देखो। ये बहुत तेज चलने वाले जानवर हैं। पुट्टू इन जानवरों के बारे में अपने दोस्तों को बताने के लिए माता पिता के साथ खुशी से घर लौटा। Hit like, share and subscribe.